अरे अरे, मुझे जला हुआ चिप्स कैसे बना दिया? हे, मैं हूँ सब्जियों का राजा, आज बजा दूंगा सबका बाजा। अरे अरे रुक जाओ चुड़ैल, मुझे कहाँ लेकर जा रही हो? अरे बाप रे, मुझे ठंडे पानी से नहला कर क्या करने वाली हो? अरे बाप रे यार, इस चुड़ैल ने तो मेरी ऐसी तैसी करके रख दिया। अरे अरे चुड़ैल, मुझे मत काटना। अरे भगवान कोई बचा लो, इसने तो मेरी बोटी बोटी करके रख दिया। अरे नहीं, अब मुझे खौलते तेल में मत डालना। बाप रे बाप, पता नहीं यार ये चुड़ैल मुझसे किस जन्म का बदला निकाल रही है। अरे चुड़ैल, अब तो निकाल लो मुझे यहाँ से। अरे बाप रे, लगता है अभी मुझे खाने वाली है। और आप लोग देख क्या रहे हो? फटाफट लाइक एंड सब्सक्राइब करके इमोजी कमेंट कर देना।